सुंदरनगरमध्ये आयुक्त शुभम गुप्ता यांना वारांगणांनी बांध्या राख्या वारांगणा महिलांच्या बंधुप्रेमाने आयुक्त शुभम गुप्ता भारावले सांगलीच्या सुंदरनगर वेश्यावस्तीमध्ये वस्तीमध्ये अनोख्या रक्षाबंधन सोहळा सर्वांचे आकर्षण बनला महानगरपालिका आयुक्त शुभम गुप्ता यांनी सुंदर मध्ये येऊन वारांगणा बहिणींसोबत रक्षाबंधन साजरे केले या प्रेरणादायी उपक्रमाचे आयोजन सामाजिक कार्यकर्ता दीपक चव्हाण यांनी केले होते वारांगणा महिलांच्या बंधुप्रेमाने आयुक्त शुभम गुप्ता चांगलेच भारावले यावेळी वारांगणा महिलांनी आयुक्त शुभम गुप्ता यांना राख्या बांधत रक्षाबंधन साजरे केले यावेळी महानगरपालिकेकडून सुंदरनगर सर्व पत्री सहकार्य करण्याची ग्वाही दिली नगर परिसराची स्वच्छता बघून आयुक्त शुभम गुप्ता यांनी सर्व महिलांचे अभिनंदन करीत स्वच्छता राखत असल्याबद्दल कौतुक केले या प्रेरणादायी उपक्रमासाठी सुंदर नगर मधील वारंगा नानी आपल्या दारामध्ये आकर्षक रांगोळी काढल्या होत्या तसेच फुलांचा वर्षव करीत आयुक्त शुभम गुप्ता यांच्या या महिलांनी स्वागत केले सबको हिंदी ज्यादा अच्छे समझ में आता सुंदर नगर के सभी रदिवासियों को रक्षाबंधन के त्योहार की बहुत बहुत शुभकामनाएं आज मुझे लगता है बहुत ही महत्वपूर्ण दिन बहुत ही महत्वपूर्ण जगह पे मुझे आने का अवसर प्राप्त हुआ क्योंकि इससे पहले भी हम जहाँ पे, पे गए थे वो भी इस तरह की जगह थी जहाँ पे उनके पास भी अपना एक परिवार नहीं था बट समाज को ही उन्होंने अपना एक परिवार मान लिया था और आज इस जगह पे जब मैं सुन्दरनगर में आया हूँ तो मुझे दीपक चौहान इनकी बातों से और आप सबको देख के एक महसूस हुआ कि आप लोग भी अपने आप ही अपने आप को एक परिवार मान चुके हैं और उसी तरह से आप अपने जीवन भी जी रहे हैं गुड़ी जी हों या फिर हमारे काटे जी हों या फिर हमारे जो बाकी महानगर पालिके के कर्मचारी हों सभी के द्वारा बहुत इन्वॉल्वमेंट के साथ आप लोगों का साथ दिया जा रहा है जैसा दीपक चौहान ने बताया कि यहाँ पे उन्होंने कुछ वर्षों पहले एक स्कूल चालू की और आप लोगों ने उसमें बहुत अच्छे तरह से उत्साहपूर्वक सहभाग दिया और बाहर के लो, लोग भी यहाँ पर आके आप लोगों को सिखा रहे थे आप लोग शिक्षा प्राप्त कर रहे थे और उसी के साथ साथ आप लोगों को ब्यूटी पार्लर का कोर्स हो या फिर अदर प्रकार के कोर्सेज भी महानगर पालिका की तरफ से या फिर शासन के विविध और संस्थाओं की तरफ से आप लोगों को ये कोर्सेज भी दिए जा रहे हैं मुझे समझ में आती है ये बात कि आप लोग जो काम करते हैं वो कहीं कही ना कहीं आर्थिक परिस्थिति के हिसाब से आप लोगों के लिए आवश्यक है कहीं कही ना कहीं वो परिस्थितियाँ आपकी उस तरह से रही कि आपको एक तरह के व्यवसाय में आना पड़ा लेकिन अब एन के संस्था के पर या फिर शासन के पर जो भी आप लोगों की सहकार सहायता हम लोग कर सकते हैं।